हेलो भाई, तो स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज हम इसकी डायरेक्शन देखते हैं किधर को घूम रहा है। तो ये सबसे पहले कि ये उल्टा घूम रहा है। अब इसको सीधा कैसे करना है, तो सबसे पहले क्या करना है, उसको अपनी स्विच काट लेनी है। तो जो भी सप्लाई है तो उसको काट लेना है और उसके बाद ये कंडेंसर निकाल लेना है, मतलब ऐसे टेम्परेरी निकाल के इस कंडेंसर की दोनों की तारें देखनी है अपनी कहाँ कहाँ जा रही है। एक तो ये ऊपर वाले में जा रही है, एक ये नीचे वाले में जा रही है। ठीक है, ये आपको हो गया ना, ये एक ऊपर वाली, एक ये नीचे वाली। तो इन दोनों तारों को चेंज करना। तो ये तार है और ये तार है, मतलब ऐसे नहीं है कि ये निकाल के यहाँ पे लगा दे, ये निकाल के नहीं। ये पूरे सेट को ही, ये दो तार हैं, ये दो तार निकालनी है आपने। ठीक है, साइड पे कर देते हैं पहले। और ये दो तार है, ठीक है, ये निकाल के ऊपर डाल देनी है यहाँ पे। ठीक है, और ये वाली दो तार है जो बीच में यहाँ पे डाल लेनी है। इतना काम करना है। ठीक है, तो एक कंडेंसर फिर से वैसे लगा देना आपने। ठीक है, और दूसरे पंखों में क्या था कि ये दोनों तारें, ये वाली कॉमन, ये एक होती है, इसमें चार हैं, तो इसलिए ये यहाँ पे दो आ रही है। तो इसको बिल्कुल ही नहीं छेड़ना, ये कंडेंसर वाली ही निकालनी है दोनों। ठीक है, ये दोनों का पूरा सेट नहीं निकालना है, पूरा सेट निकाल के इसको आपस में इधर और इधर चेंज कर देना। ठीक है, तो अब इसको हम देखते हैं चलाकर। तो हमने पेच कस डाल लेते हैं और ये हमने उठा लिया और इसको, ये देखो, इसकी डायरेक्शन सही होगी। बस वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी वीडियो जानने के लिए हमारे चैनल के पिन नोटिफिकेशन को ऑन कर लें।